Walking through the rain, don't know where I'm going. My head's leading me astray, yeah, you follow knowing. Getting deeper in the frame, I see your face, I feel the pain, but you chose the path I follow. I'm in love with the way that you hold me when I fall back down, and I'm in love with the words from your voice that put me off the ground now. This love's been a long time coming. My breath slows but my heart keeps running. I'm so fed up of the lies that my heart believed in, but staring deep into your eyes. ये जल में हमारा आखिरी दिन है। आज हमने ये सामने वाली जो पहाड़ी है इसके एक तरफ से जाके दूसरी तरफ से वापस नीचे उतरना है। आपको दिखा देता हूँ। मतलब यहाँ से हम जाएंगे और पीछे से पूरे पहाड़ी को क्रॉस करके यहाँ से नीचे उतरेंगे। सूरज निकल गया है, उसकी वजह से अब सर्दी थोड़ी थोड़ी कम होती जा रही है और यहाँ से जल की जो आबादी है वहाँ का मंज़र बहुत ज़बरदस्त है। ये चोटी नहीं है, ये बज़ाहिर लगता है कि चोटी है, लेकिन यहाँ जाते हैं तो एक और चोटी नज़र आती है, उसको फिर क्रॉस करना है। वहाँ जाएंगे तो एक और चोटी आएगी। इस तरह इस रास्ते में हमें चोटियाँ भी मिलती रहेंगी और झीलें भी मिलती रहेंगी और सब्ज़ा वगैरह भी आता रहेगा। तो देखते हैं आगे क्या कुछ मिलता है। मैं भी पहली बार जा रहा हूँ और आप लोग भी पहली बार ही देख रहे होंगे। ये पीछे जो आबशार नज़र आती है, ये एक तरीके से यहाँ तक हमने जाना है। उसके लिए हमारे पास दो रास्ते हैं। एक रास्ता ये वाला है, यहाँ से जो मेरे पीछे नज़र आ रहा है, ये रास्ता बनिस्बत आसान है, लेकिन इस रास्ते से अगर हम जाते हैं तो हम आबशार के नीचे नहीं जा सकते। लेकिन अगर हम इस तरह जाते हैं और आबशार के पास जाते हैं तो रास्ता मुश्किल है, लेकिन हमें ये आबशार मिलेगा। तो हमने कहा कि आसानियाँ फिर भी आती रहेंगी, ये आबशार नहीं मिलेगा, इसलिए हम मुश्किल रास्ता अख्तियार करेंगे। पानी ठंडा है। हिम्मत से काम लिया जाए तो फिर मंजिल करीब आ ही जाती है। फाइनली हो गया, हम पहुंच गए। बहुत थके बट इट वाज वर्थ इट। Silent nights recalling you, a souvenir of what it could be. Pieces of my mind are yours. I forgot the parts I'm missing. I pretend that we are okay, like nothing's ever broken. And I pretend that we are dancing.
ये जो बूटी है इसको हम नमेर कहते हैं और इसकी बहुत अच्छी खुशबू आती है। इसको अगर हम ये होती यहीं पर है, इसके अलावा कहीं भी नहीं होती। इसको हम यहाँ से भी काट के ले जाएंगे, तो जब घर पहुँचेंगे फिर किसी पानी के बर्तन में गमले में रख के रूम में रखेंगे और ये फिर माहौल को खुशबूदार बनाएंगे। 3 घंटे हो गए हमारे चले हुए अभी तक। बहुत थक गया यार। ओह 3 घंटे बाद फिर आखिर हम एक लेक तक पहुंच गए हैं। इस लेक का नाम हमारी ज़बान में गुगू सर है। आप इसको ट्रांसलेट यूँ कर सकते हैं ग्राउंड लेक या उर्दू में गोल लेक, गोल झील। ये देखें, ये एक दूसरी झील है। बहुत मुश्किल से यहाँ तक पहुँचे हैं। ये देखिए, Hey pretty baby, am I in your way? Cause you walked out so fast yesterday. No, I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. So tell me what you want, tell me how you want it. Tell me all the reasons that you're running away. I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. No, no, no. I just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you. Yeah, I just wanna be with you. I just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you. Yeah, I just wanna be with you. I just wanna dance all night. Forget my... सुबह से अब तक चढ़ाई थी, अब उतराई है। अब हम खाना खा चुके हैं, देखते हैं कि उतराई में हम कैसे होते हैं। चढ़ाई ने तो बस मत मार के रख दी है। I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. So tell me what you want. ये हमारा आखिरी लेक है जो हमने देखना है। इसका नाम है मजरो लेक या मजरो सर। यहाँ से बहुत छोटा सा टुकड़ा लगता है, लेकिन जब करीब जाएंगे तो ये बहुत बड़ा होगा। Silent nights recalling you, a souvenir of... थकावट से हमारी हालत ख़राब है, वरना ये जो सामने जगह है, इस जगह में एक और लेक पाया जाता है जिसको दफ़ा करे उसके नाम को, बहुत टेढ़ा सा नाम है। तो उसके अंदर इस वक्त लेक के अंदर बर्फ़ का ग्लेशियर्स होते हैं। काफ़ी अच्छा सीन होता है, लेकिन अब हमारी हिम्मत नहीं है वहाँ तक जाने की, इसलिए सॉरी। यहाँ तक पहुँचे और बारिश और बर्फबारी जो होते हैं वो शुरू हो गए हैं। हमारे 3 साथी किसी पत्थर की ओट में पहुँच चुके हैं, जबकि रास्ते में 5 में सबसे आखिर में। और रास्ता आप देखिए किस तरह का है। हाँ।
उतराई से उतर के हिम्मत हमारी जवाब दे चुकी है, सारी तवानाई ख़त्म हो चुकी है। ऐसे में अगर इस तरह का खूबसूरत फूलों से बना हुआ सब्ज़ा मिले तो फिर रेस्ट बनता है बॉस। खुला आसमान है, उतराई है शदीद, यख ठंडा मौसम है और तेज़ बारिश। हम दो बंदे, अल्लाह मदद। जागे मुझम ये सवार की जागे मुझम ये सवार की मस्कोंग फूटी गस्तो यार की मस्कोंग फूटी गस्तो यार की खस्मी ख्याल और